कबूतर एक आम का हरा भरा पेड़ लगता है। फिर बंदर और कबूतर मटके में पानी भरकर लाते हैं और बंदर बहुत सारा पानी पेड़ में डालता है। फिर पेड़ धीरे धीरे बड़ा हो जाता है और बहुत सारे आम उगाते हैं। अब बंदर और कबूतर मजे से आम खाते हैं। लेकिन जब एक दिन कबूतर और बंदर नहीं होते, तभी एक भेड़िया आम खाता है और पेड़ उखाड़ देता है। ये सब देखकर कबूतर रोने लगता है, क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब